फाइनली गाइस इसको चालू स्लिप हो गए हैं गाइस। पहली पिक में कैसे स्टार्ट करते हैं मैं आपको दिखाऊं। मर्द का पाँव चाहिए उसके लिए सबसे पटाखू बच्चे फर्स्ट स्टैंड। गाइस आज ये चमक कैसे रहा इतना। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में। अभी दादी जी को सांगरी की सब्जी मतलब साइड में कर दी है, सारा कचरा वगैरह। और मैं यहाँ पर पापा जी लेकर आए थे। टंकी देने आ रही है तो टंकी देता हूँ। तो यार खोलते ही क्यों तुमको, अगर देना ही नहीं आता है तो देख ले, वो देख ले और प्रेशर दे। चला कर दिखा तेरा वीडियो शूट कर। चालू कर देगी क्या? चालू ही नहीं हुआ। टिक मारने आओ गाइस, मुझे लगता है टिक मारने मेरे को जाना पड़ेगा। इसके बाद अब 2 टिक है, इसको 3 टिक देता हूँ। ये इसकी पहली टिक, दूसरी टिक, लास्ट एंड फाइनल, बस। फाइनली गाइस इसको चालू कर दिए। अब देखने गाइस कैसे ये लड़कियों की आदत होती है। आज पहली बार पाँव नहीं मारे। ढालेंगी स्लिप हो गए हैं। इधर हिल ड्राइवर से तो चालू ही नहीं होगी। बस पहली टिक में कैसे स्टार्ट करते हैं मैं आपको दिखाऊं। मर्द का पाँव चाहिए उसके लिए सबसे पहली बात, और तो नहीं। और तेल अरे मेरा मर्द का ही पाँव है रे। गाड़ी मर्द के लिए नहीं बनी। गाड़ी को अपना स्विच मतलब कन्वर्ट करने में टाइम लगेगा। मर्द चालू कर गाड़ी लेडीज की चलाने वाले मोड में थी, अब मर्द वाले मोड में आ चुकी है। साला स्विच ऑन नहीं किया हुआ था आज भूल गए। तो अब देखो आप मर्द के जोधपुर के क्लाइमेट को क्या कहना है यार। सुबह दोपहर तक बहुत अच्छा मौसम था, अभी 3 घंटों से लगातार बारिश हो रही है। अब खुद देखो यार, हल्की हल्की बूंदे देरी और नहीं पर फिर Emocional, mas não vou contar sombra. Vou viver a minha vida गाइस आप कमेंट में बताओ आपके वहाँ कैसा है मौसम। अंदर एक गेम डिस्कस चल रहा है गाइस, मैं आपको दिखाता हूँ। पटाखू बच्चे देखो गाइस, अब क्लाइमेट चेंज। ये सारा काला क्या करे इधर तक, जूम कर इधर। उधर बारिश हो रही है, ऊपर आसमान में देखो। और ये शाला देखो, वो देखो गाइस, रेम्बो ओह इधर रेम्बो गाइस, रेम्बो दिख रहा है आपको। ये तो गाइस थोड़ा हल्का दिख रहा है। गाइस अभी हम ऊपर आ चुके हैं, मैं परवीन। गाइस लो इट्स वेरी फर्स्ट स्टैंड।
वो देखो गाइस गाइस आंखों से दिखाई दे रहा है, वैसे आपको दिखाई तो दे रहा है गाइस, लेकिन आपको कम दिखाई दे रहा है तेरा। शायद मौसम भी बदल रहा है, कैमरा सही से कैप्चर नहीं कर पा रहा है। देखो गाइस कमेंट में जरूर बताना। और अभी फिर से छींटे पड़ रहे हैं, फिर से बादल आ रहे हैं। ए यार ये हमारा क्लाइमेट नहीं है, ये साला पड़ोसी है। ये राजस्थान का मौसम है, दे रहा है पूरा रेनबो दिख रहा है गाइस। कहाँ? मेरे को तो दो कलर दिखाई दे रहा है, कैमरा में भी दो ही है। दो नहीं नहीं तीन, तीन चार, तीन। देख लाल, पीलो, आसमानी, हाँ पर्पल, हाँ पर्पल चार ही है। हरो, हेलो है कौन? हरो है, नहीं है। दिख रही है पिको पिको हरो। ये देखो हम कर रहे हैं गाइस पार्टी। ये देखो गाइस तो गाइस ये देखो सब देख रहे हैं पीछे गाइस। ये आयुष खड़ा है गाइस हमारा। ये देखो उनके बीच कुछ डिस्कस चल रहा है गाइस, पता नहीं क्या डिस्कस चल रहा है। ये देखो भाई हमारे यहाँ का गाइस, आज ये चमक कैसे रहा है इतना? नहीं नहीं गाइस, ये देखो गाइस चमक रहा है भाई बहुत ज्यादा पैसा आगे मिनको के खा के बैठा है। तो गाइस इधर हो चुकी है पार्टी, अब सब कुछ डाला जा रहा है। तगड़ी खुराक मेरी हमने मम्मी को मजा आ गया गाइस। हेलो गाइस, वेलकम टू माय तो गाइस मिलते हैं बाद में। गाइस देखो अभी ये बना है हमारा राजस्थानी ढोकला। और गाइस ये देखो संजना सो रही है। और गाइस पापा जी आ चुके हैं, पापा जी दुकान में सब कुछ सही कर रहे हैं। और ये देखो गाइस जो मैंने आपको बताई थी ना 22 शुगर, मेरी दादी शुगर साफ कर रही थी, वो इस काम में आती है। देखो इसकी सब्जी भी बनती है और ये बनती है ना, तो ये इसके अंदर डाली जाती है। देखो इसके बनने के लिए वो महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा। गाइस एक बात बताओ, आज की थंबनेल बाहर जाके रहा था। थंबनेल क्या है आपको पता है? चलना तन पापा बोला है तो गाइस आज की थंबनेल मम्मी क्या थी? कल कौन है? ये बात बोल। तो गाइस आज का टाइटल ढोकला खा रहा है, ढोकला। इसका नाम पूरे गली में इसको है ना ढोला कहते हैं गाइस। और ये एडिटिंग कर दिया आयशा ने, देख मां ढोकला ढोकला खा रही है। ढोकला खा रहा है, ढोकला गाइस, ढोकला खा रहा है, ढोकला इसे बोला जाता है हमारे इधर ढोकला। और अब डाला तो मेरी फूड ब्लॉगर। तो गाइस आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगे लाइक और सब्सक्राइब करना, मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में। तो गाइस आज 0 सब्सक्राइबर में मेरी कमी बताओ आप। और सब्सक्राइबर बढ़ा हुआ यार, मुझे नहीं पता। 50 सब्सक्राइबर करने हैं आपको, 12 दिन दिए थे 6 दिन में, 1 दिन हो गया है, अब आपको 5 दिन याद करने हैं। तो गाइस आज का ब्लॉग अच्छा लगे लाइक और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।